हेलो गाइस, आज हम अमेज़न से कुछ प्रोडक्ट मंगाए हैं। वो सरप्राइज़ है, अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे उस टाइम ही, और उसका रिव्यू बताएंगे आपको कि वो आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। देखते हैं, आता है उस टाइम अनबॉक्सिंग करके हम आपको दिखाएंगे। तब तक आप देखते रहिए और आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा आप लोग कैसे हैं, ठीक है। और ये भी बताइएगा, सजेशन दीजिएगा कि हमें और क्या इम्प्रूवमेंट करनी चाहिए वीडियो में या बोलने में, या क्या चीज़ आप सजेशन दे सकते हैं। तब तक आप बने रहिए। हाय गाइस, बोले थे ना कि अमेज़न से कुछ प्रोडक्ट आने वाला है। देखिए, ये प्रोडक्ट है, देख सकते हैं। इसको हम अनबॉक्सिंग करेंगे। आपको अनबॉक्स करके दिखाते हैं। दिखाते हैं क्या है। निकलो यार, बोट का है, बोट का हेडफोन है, बोट का हेडफोन है, रॉकर्स है 5 आईफोन ANC, देख सकते हैं। अब अंदर का हम आपको दिखाते हैं क्या है, और इसका म्यूजिक और साउंड क्वालिटी देख के आपको बताएंगे कि ये कैसा है। लिख लो यार। साउंड क्वालिटी वगैरह चेक करके बताएंगे हम आपको। तो दिखाते हैं कि प्रोडक्ट कैसा है। ये रहा केबल चार्ज करने का, मैनुअल जो कि हर एक में देता है, और ये रहा हेडफोन। वैसे क्वालिटी तो मस्त है, देखने में बाहर से तो अच्छा ही दिख रहा है, और ये गद्दा वगैरह भी मस्त है। आप लोग बताइएगा मेरे पर कैसा लगेगा, और इसका साउंड क्वालिटी चेक करके हम बता रहे हैं हम आपको कैसा होगा कुछ। तो गाइस, आप ले सकते हैं क्योंकि इसका साउंड क्वालिटी बहुत अच्छा है, और इसका बेस भी अच्छा है। ANC भी इसका बहुत तगड़ा है, और रॉकर्स 551 ANC है। आप देख सकते हैं, आप अमेज़न से ऑर्डर कर सकते हैं। बाकी इसका ऑल गुड रिव्यू बहुत अच्छा है। 40,000 लोगों ने इसे ख़रीदा है, मतलब रिव्यू दिया है, जो कि 4.1 रेटिंग है। आप इसको ले सकते हैं, ख़रीद सकते हैं, बोट का है। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। जय श्री राम।